हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल क्लीन। आज हम बनाएंगे एप्पल स्नैक्स। ज़्यादातर जब मैं निटिंग करती हूँ रात को और मुझे भूख लगती है तो मैं ये ज़रूर बनाती हूँ। उसके लिए आपको चाहिए एप्पल कटे हुए मीडियम साइज़ में, नमक, चीनी, ब्राउन शुगर ऑप्शनल है, हनी भी आप डाल सकते हैं और सिनेमन पाउडर भी ऑप्शनल है। आपको बेसिकली कोई भी चीज़ अवेलेबल हो वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सारी चीज़ें हम कटे हुए एप्पल्स में डालेंगे, जितना भी आपको टेस्ट पसंद हो उस हिसाब से। कोई ये नहीं है कि 1 चम्मच या 2 चम्मच, जितना आपको टेस्ट चाहिए उस हिसाब से आप डालें। नमक बिल्कुल थोड़ा सा होना चाहिए क्योंकि उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है उसमें। और शुगर आप चीनी ले लें या ब्राउन शुगर ले लें, जिसे पिसा हुआ गुड़ कहते हैं, या ये हनी अगर मैं ये डाल रही हूँ तो ये ऑप्शनल है। अगर आपके पास है तो यूज़ करें, नहीं है तो आप ना यूज़ करें। सारी चीज़ें जो भी आप डालना चाहें वो डाल के ऐड करें और मिक्स कर लें। आप बिस्किट भी हो अगर आपके पास तो वो भी चूरा करके काट के इसमें डाल सकते हैं, पर वो बनने के बाद। समटाइम्स वो आप पहले भी ऐड कर सकते हैं, वो भी आप पे डिपेंड करता है, जिस तरह से आपको पसंद आए। मुझे जब भूख लगती है रात को, क्योंकि मैं बुनाई करती हूँ या पैटर्न बना रही होती हूँ रात के टाइम, तो मुझे भूख लगती है तो मैं ऐसी कोई चीज़ जो जल्दी बन जाए, आसान हो बनाना, तो वो मैं बना लेती हूँ खाने के लिए। अब कोई भी एक ऐसा बॉल ले लें या कप ले लें या कोई भी ऐसी चीज़ जो कि आप माइक्रोवेव में रख सकें। ठीक है, माइक्रोवेव में प्लास्टिक नहीं डलता, या जो प्लेट यहाँ पे पड़ी है वो इस तरह की प्लेट नहीं डलती है। आप देख लीजिएगा, आपके पास माइक्रोवेव है तो आप को पता होगा कि कौन सी चीज़ें आप उस पर डाल सकते हैं। ठीक है, और अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो ये आप चूल्हे पे भी बना सकते हैं, हल्की सी आंच पे, बहुत हल्की सी आंच पे, थोड़ा सा नीचे से 1-2 चम्मच पानी डाल के और हल्की सी आंच पे 4-5 मिनट ढक्कन दे के इसको बंद करके रख दें। इस तरह से भी आप इसको बना सकते हैं। अगर आप कहेंगे तो मैं वो भी आपको बता दूंगी। अब हम इसको जस्ट माइक्रोवेव में रख देंगे। आप इसमें ड्राई फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं। अगर ड्राई फ्रूट हो तो आप वो भी अभी इसमें डाल सकते हैं, अगर है तो। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं है। माइक्रोवेव में हम इसे रख देंगे 3 से 4 मिनट तक। आप वो देख लेंगे कि आपके पास कौन सा माइक्रोवेव है, उसकी हीट कैसी है। ठीक है, सॉफ्टनेस के हिसाब से होता है कि कितना सॉफ्ट या हार्ड आपको अच्छा लगता है। कुछ लोग बहुत ज़्यादा कस्टर्ड की तरह बहुत ही पतला सा करके खाते हैं चम्मच से, और आप मुझे इतना ज़्यादा पतला पसंद नहीं है तो मैं वो मीडियम लेवल का रखती हूँ। आप 4 से 5 मिनट भी रख सकते हैं, 3 से 4 मिनट भी रख सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। मैं अभी 4 मिनट के लिए रखूँगी। 4 मिनट पूरे हो गए हैं, अब हम निकाल लेंगे। पहले हम चेक करके देखेंगे कि ये कितने सॉफ्ट हुए हैं। ठीक है, अगर आपके हिसाब से सॉफ्ट हो गए हैं तो आप इसे निकाल लें, वरना आप थोड़ा सा और भी इसे रख सकते हैं, 30 सेकंड या 1 मिनट। और निकालते वक्त किसी कपड़े से निकालिएगा, क्योंकि ये डेफिनेटली 4-5 मिनट रखा है माइक्रोवेव में तो बहुत गर्म होता है, तो आप किसी चीज़ से पकड़ के इसे निकालिएगा बाहर। यहाँ पे हमारे एप्पल स्नैक्स रेडी हो गए हैं। आप चाहें तो अब इस पे कुछ भी ऐड कर सकते हैं टेस्ट के लिए। बिस्किट का चूरा बना के डाल लें, या सिनेमन, दालचीनी जिसे कहते हैं, उसका पिसा हुआ पाउडर आता है, बहुत ही टेस्टी होता है। मैं वो यूज़ कर रही हूँ और मुझे वो बहुत अच्छा लगता है, मैं ज़्यादातर वो यूज़ करती हूँ। और आप चाहें तो चाट मसाला भी इस पे डाल सकते हैं या काली मिर्च भी डाल सकते हैं। और केला तो आप पहले साथ में नहीं डाल सकते थे, तो अब वो भी आप ऐड करके साथ में चम्मच से मिक्स कर लें और फिर वो भी आप इसके साथ खा सकते हैं। और इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी होती है, जल्दी बन जाता है, टेस्ट भी इसका अच्छा होता है। आप बनाइएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा टेस्ट इसका, और इजी लगा कि नहीं लगा, आप मुझे ज़रूर बताइएगा। और कोई चीज़ ऐसी आपने जाननी हो
तो आप प्लीज़ कमेंट कीजिएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।